ये जो सिरप देख रहे हैं आप, ये कफ सिरप है। इसमें होता है टर्ब्यूटालिन होता है, इसमें एम्ब्रोक्सेल होता है हाइड्रोक्लोराइड, जो कि एक एक्सपेक्टोरेंट है। टर्ब्यूटालिन जो कि ब्रोंकोडायलेटर है। ब्रोंकाई जो हम लोग के जो एयरवेज होते हैं, जहाँ से हम लोग सांस लेते हैं, उसको जो डायलेट करने में हेल्प करता है। इजी ब्रीथिंग होता है, जो कि बलगम के कारण सांस लेने में दिक्कत होता है, तो इसमें बहुत अच्छा एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है। बलगम को बाहर निकालने के लिए बहुत ही यूज़फुल है ये वेट कप में यूज़ किया जाता है, क्योंकि वेट कप में कभी कभी चेस्ट में बलगम के कारण जो है टाइटनेस होता है, उसको भी ट्रीट करने में बहुत ही हेल्पफुल करता है ये, ताकि इजीली जो है वो बाहर निकल जाए। ब्रोंकोडायलेटर जो है ब्रोंकाई को डायलेट करता है, इजी ब्रीथ हेल्प करता है। और म्यूकोलाइटिक जो है बलगम को थिन करता है बाहर निकलने के लिए।